थी। क्या कर रहा है? वो लगाने के बाद दिमाग को गर्मी चढ़ गई थी, थोड़ी ठंडक ले रहा हूँ। साइड हो, चलो साइड हो। चाय के पान बना ले, दूसरा डल ले। अबे ये तो जली हुई रोटी है। ना डल्ले, तू भी तो जला हुआ है, हमने कुछ बोला है? बैठ घूर मत खा ले, आजमा हो जाएगा डल्ले। चपन में खाले नायक देख। ओ डल्ले, कचरे भाई के सामने ड्रिफ्ट मार रहा है। ओए चले असरा फेंक, अभी इसकी पसली गर्म करता हूँ। बाहर निकल, बाहर बाहर आ डल्ले, ब्लेड। सर सर आइए, बाहर आइए, मैं गाड़ी साफ करता हूँ। आइए आइए।